तो गाइज अभी भी फ्री फायर के काफी सारे प्लेयर्स को ये पता नहीं है कि ये दो चीजें कैसे होती हैं। सबसे पहली चीज है वुड पैकर गन की साउंड चेंज। नॉर्मली वुड पैकर गन का साउंड कुछ ऐसा होता है, बट कुछ प्लेयर्स की वुड पैकर गन का साउंड कुछ ऐसा आता है और काफी सारे प्लेयर्स को ये पता नहीं है कि ऐसा कैसे होता है। तो ये होता है राफेल कैरेक्टर की एबिलिटी से। जब आप इस कैरेक्टर की स्किल को यूज करोगे तब वुड पैकर के साथ और भी काफी सारी गन्स का साउंड चेंज हो जाता है। दूसरी जो चीज है वो है ग्लूवॉल का ये जो इफेक्ट होता है, इसका ब्राउन ब्राउन दिखना। नॉर्मली ग्लूवॉल का इफेक्ट ऐसा दिखता है, बट इसे ऐसा दिखाने के लिए आपको बीस्टन पेट का यूज करना पड़ेगा।